राजधानी देहरादून समेत समूचे उत्तराखंड में हैवी रेनफॉल से बुरा हाल है। बता दें कि प्रदेश के पहाड़ी इलाकों के साथ साथ शहरों के रिहायशी इलाकों में भी जल जमाव से सामान्य जीवन अस्त व्यस्त है। ऐसे में देहरादून में बारिश ने पिछले 72 वर्षों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। वहीं शहर के सारे नदी नाले उफान पर हैं, तो कुछ घरों में भी बारिश का पानी घुसने से लोगों को बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही कुछ क्षेत्रों में बारिश के पानी में कारें तक बहती नजर आई। ऐसे में मौसम विभाग द्वारा अभी आगे कुछ और दिनों तक भारी बारिश की चेतावनी दी गई है।